पूछना नहीं किसी बंदे से भी कि कुर्बानी ली है कि नहीं, किसी से नहीं पूछना। किसी से सवाल नहीं करना कि कुर्बानी का इस दफ़ा क्या प्रोग्राम है, कतन नहीं। सफ़ेद पोश आदमी के लिए मसला बन जाता है वजाहत देना। जब अल्लाह ताला ने सब पर फ़र्ज नहीं की तो हम क्यों तफ्तीश करते फिरें? एक तो सवाल नहीं करना, दूसरा खुद से देख लें किसने खरीद लिया है किसने नहीं खरीदी। जिन्होंने नहीं खरीदी उनकी लिस्टें बनाएं, लाइनें लगा के गोश्त नहीं बांटना, कोशिश करनी है दरवाजे तक दे के आए। करीम का करम हम तक पहुंचाए तो दरवाजे तक पहुंचाए।